दोस्तों ऐसा लग रहा है जैसे कि मानो ट्रेनों और बसों के अंदर आग लगने का सिलसिला लगातार चल पड़ा है। अभी हाल ही में जैसलमेर के अंदर एक बस के अंदर आग लगी, स्लीपर बस थी, उसके अंदर आग लगी जिसके अंदर 21 लोगों की मौत हो गई। और अब ये एक बड़ी खबर आ रही है अमृतसर से बिहार के सहरसा जा रही गरीब रथ ट्रेन 12204, उसमें शनिवार सुबह पंजाब के सरहिंद स्टेशन के पास में आग लग गई और यह आग 19 नंबर एसी बोगी में शॉर्ट सर्किट के कारण लगी। इसमें लुधियाना के कई व्यापारी सफर कर रहे थे। बोगी नंबर 19 में सवार एक यात्री ने आग लगते ही ट्रेन खींच दी, इससे ट्रेन रुक गई। इसके बाद में बोगी में सवार यात्री अपना सामान छोड़कर तुरंत नीचे उतर गए। अफरा तफरी के बीच में ट्रेन में उतरने में कई यात्रियों को चोट आई, एक यात्री को चोट ज्यादा लगी। कुछ यात्री अपने बच्चों के साथ में सफर कर रहे थे। इधर सूचना मिलते ही रेलवे, फायर ब्रिगेड और पुलिस की टीमें मौके पर पहुंच गई। करीब 1 घंटे में आग पर काबू पा लिया गया। आग में बोगी नंबर 19 पूरी तरीके से जल गया और 18 नंबर की बोगी को भी काफी नुकसान हुआ। जली हुई बोगी को अलग करने के बाद में ट्रेन को अंबाला के लिए रवाना कर दिया गया, जहां उसमें नए कोच लगाए जाएंगे। इधर रेलवे की तरफ से जारी बयान में कहा गया कि यह घटना में कोई जनहानि नहीं हुई है। अंबाला डिवीजन में डीआरएम भी घटना स्थल पर पहुंचे और हादसे की जानकारी ली। इधर इस घटना का असर बाकी की अन्य ट्रेनों पर भी पड़ा है। अमृतसर शताब्दी एक्सप्रेस, गुरुमुखी सुपरफास्ट एक्सप्रेस, सचखंड एक्सप्रेस, दिल्ली इंटरसिटी और जालंधर इंटरसिटी एक्सप्रेस सहित कई ट्रेनों के संचालन में देरी हुई। अंबाला मंडल रेल प्रबंधन डीआरएम जो विनोद भाटिया, उन्होंने बताया कि घटना की जांच के आदेश दे दिए गए हैं और प्राथमिक जांच में शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लगने की बात में ये जो है वो सामने आई है। दरअसल ये जो आग लगी वो इसको सिलसिलेवार हम आपको बता देते हैं। सुबह 7 बजे आग लगने की सूचना मिली। यात्रियों के मुताबिक ट्रेन में सुबह 7 बजे सरहिंद स्टेशन क्रॉस किया था। इसी बीच एक यात्री को ट्रेन की बोगी नंबर 19 में धुआं उठता हुआ देखा। उसने तुरंत शोर मचाते हुए चेन खींच दी। आग की खबर लगते ही बोगी में अफरा तफरी मच गई। सभी बोगियों के यात्री नीचे उतर गए। लोको पायलट और टीटी ने घटना की सूचना रेलवे कंट्रोल बोर्ड को दी और ट्रेन की बोगी नंबर 18 में यात्री कर रहे लुधियाना निवासी मुकेश गौतम थे। उन्होंने बताया कि सरहिंद के पास में जब ट्रेन पहुंची तो 19 नंबर की बोगी में लोग 18 नंबर की तरफ भागकर आने लगे। वो कह रहे थे कि बोगी में धुआं भर गया है और ट्रेन चली जा रही है। इसी बीच किसी यात्री ने चेन पुल की और ट्रेन रुक गई। गनीमत रही कि सभी यात्री समय पर आसपास के कोचों के अंदर भाग गए थे। अंबाला मंडल के सीनियर डीसीएम एन.के. झा ने बताया कि शॉर्ट सर्किट के कारण एक कोच में आग लगी। इसके बाद उसको तत्काल सरहिंद रेलवे स्टेशन पर रोका गया, जहां पहले आग पर काबू पाया गया और यात्रियों को सुरक्षित बाहर निकाल दिया गया। ट्रेन को सरहिंद रेलवे स्टेशन रवाना कर दिया गया है और ट्रेन अब अंबाला कैंट आकर रुकेगी। यहाँ ट्रेन में 3 नए कोच लगाए जाएंगे। इसके बाद सभी यात्रियों को उनके स्थान पर बैठाकर आगे के लिए रवाना किया जाएगा।